idea is nothing but getting the PR fraternity in the city. We do it in Delhi, Bombay, and Bangalore once a year to just have fun in the evening with a couple of things that happen before the real fun starts. So the format for the last couple of years have been, we partner with MSL, and MSL helps bring in some of the amazing Indians we have here. They are Paralympic athletes who have won laurels for the country over the years. Today is interesting. We have three people who play the sport of table tennis. In a few seconds, we'll also introduce them to you. And we have Saisha Arora from MSL, who's going to moderate this evening with them. So for about 30, 35 minutes, they'll have a conversation. We may have scope for one or two questions only from the audience. Then when we wind up here, the bar will open. The bar will open for at least 20, 25 minutes in the first phase, when you can all pick up a drink. You can hang in here or go out. Then we have an amazing evening of music, curated by a couple of friends of the PR fraternity. We have Asim Sur of Impact and his friend Vishal, who have put together an amazing evening with three other CEOs who will perform live this evening. They are in the room, and we'll introduce them a little later. And then we hope to have this going on for an hour or so, the music. Dinner will be served around 9, 9.15. I hope that's fine, but there are snacks going to be passed around in a few moments, or they're already here. That's the flow for people like Girish and others who are wondering what's the flow of the evening. Girish, that's the flow. So I especially want to thank MSL. There are a bunch of MSL folks, MSL clients here in the room, for this idea that came up many years ago to bring the PR fraternity together once a year to do this fun thing. So the man will be around in a little while. The idea came from Amit Mishra in 2016, and we'll have him in a few moments, but there are other MSLites here in the room as well. So I'm going to hand it over to Saisha Arora. She's going to introduce the three athletes to us and then have a conversation with why they do what they do. And I'm sure that will inspire us in the next few moments we are together. So I request two things. I request you all to pay attention and not talk among yourselves for the next 35 minutes at least. And then have fun. We have the whole night to have fun at the poolside and here as well. So over to Saisha Arora to introduce the athletes and have this conversation. Thank you. Thank you, Amit. Good evening, everyone. I think it turns out to be a very cozy setup, and that's exactly what we planned for this specific conversation. We really want, and we were discussing this just off stage, that we want this to be a living room kind of a discussion, right? Just talking about these stars that we have with us. And stars reminds me, you know, when we look at the night sky, there are bright, shining stars, but it is a phrase that each star has to really burn to be able to be as bright in a dark night, right? Sitaro ko bhi ek andheri raat mein chamakne ke liye jalna padta hai. Today we have three stars with us, para athletic table tennis champions nationally and internationally, who are winning laurels for the country and continue to do so, right? Idea is, can we, for the next 30-35 minutes, just deep dive into their stories of how they are burning and being these bright stars that they are. Thank you. We are going to need a lot of that. And in fact, that is the idea. So we're going to start with Sandeep, and I'm just going to mention some of the many achievements that they've had. But let's just try and recreate that, you know, with our loud applause, recreate that feeling that they would have got when the medals were being given to them in these stadiums, right? Sandeep Dangi, an Indian para-athlete table tennis player joining us from Rohtak. He has been a national champion for 5 years, brought home the bronze medal at Asian Games 2023, and has most recently bagged the bronze medal in phase one category of table tennis at the inaugural Khelo India Para Games. Thank you, Sandeep, for joining us today. We're also joined by Mukesh Kumar, once again, Para-Olympic international table tennis player, 14 gold, 8 silver, 7 bronze nationally, 6 gold, 10 silver, 14 bronze internationally. He has not just brought laurels for the passion of the sport that he represents, but also has won laurels for his bravery. In an act of saving a girl child, he unfortunately lost his leg and has been given the Jeevan Raksha Padak by Dr. Abdul Kalam, National Award by Prime Minister of India, Red and White Bravery Award by the Governor, and the Major Dhyan Chand Award. We're also joined by Mukesh's wife, Poonam, here, who is a mother, a sports person, and a teacher. She has brought home the gold medal in International Paralympic Championship, secured 5th rank in Asian Para Games 2022 China, and most recently has also got gold medal in Khelo India Para Games 2023. Both Poonam and Mukesh are also lawyers by profession. A
a loud round of applause, please, again, as we welcome them here. Thank you so much for joining us. Thank you. And सबसे पहले, I think जब सबसे पहला question that comes to mind is table tennis ही क्यों? What is that connection with this sport that keeps you driven, that you know burns you like the bright shining star that you are? Okay, मुझसे. Good evening, all of you. Thank you, ma'am. और थैंक यू जिन्होंने मुझे यहाँ इनवाइट किया, मैं उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ. और आप सब लोगों से मिलने का, जुड़ने का मुझे मौका मिला, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद. एक्चुअली मैं पहले पैरा में तो नहीं खेलता था, पहले मैं जर्नल में ही खेलता था. फिर ये एक एक्सीडेंट हुआ और उसके बाद फिर मेरे को पैरा के बारे में पता लगा, तो फिर मैंने पैरा में ही टेबल टेनिस खेलना ज़्यादा अच्छा समझा. और टेबल टेनिस, सायशा ने पूछा टेबल टेनिस क्यों, तो टेबल टेनिस ऑलरेडी घर में था, एक इंस्पिरेशन घर में थी मेरे लिए. तो इन्हें देख के ही इन्होंने बोला कि मैं तो खेलता ही हूँ, अगर तूने खेलना, तूने साथ जाना है टूर पे तो तुझे खेलना पड़ेगा, नहीं तो तू घर बैठ. तो मैं कहा इट्स ओके, घर तो बैठना नहीं है, खेलना है. बट वो दिन था कि सायशा मैंने रैकेट उठाया और पीछे मुड़ के नहीं देखा. फर्स्ट गुरु जो हैं वो मेरे यही हैं. उसके बाद तो मेडल्स पे मेडल, जब फर्स्ट टाइम एरिना देखा और स्टेडियम देखा, वो एक ड्रीम जैसा था. तो आज भी वो जो फर्स्ट एक्सपीरियंस फील करती हूँ तो आंखें भर जाती हैं कि वाओ भाई, लकी हूँ कि मुझे इस लेवल पे आके खेलने को मिला. तो वो तो एक नीड जैसे सांस, बॉडी को सांसों की जरूरत होती है ना, ऐसी टेबल टेनिस भी एक सांस बन गया है कि दिन रात उसको हमने जीना है और वो जी रहे हैं. थैंक यू. गुड इवनिंग एवरीवन. एक्चुअली मैं जब नॉर्मल था तो मैं टेबल टेनिस खेलता था, जस्ट पार्ट टाइम, यूँ लगा लो कि भाई जस्ट हॉबी के लिए मैं खेलता था. फिर 2016 में मेरा एक्सीडेंट हुआ, उसके बाद मैंने जस्ट रिहैब के लिए स्टार्ट किया था, क्योंकि ये रिहैबिलिटेशन में भी काउंट होता है हमारा स्पाइनल कॉर्ड इंजरी के लिए. ब्यूटीफुल स्टोरीज ऑफ द कनेक्शन विद द पैशन दैट दे हैव. पर यू नो जो पहला होता है, मतलब अब तो आपने इतने अवार्ड्स जीत लिए, इतने चैंपियनशिप खेल लिए, पर जो पहला होता है वो हमेशा डिफरेंट होता है. वो पहला मेडल, वो पहली चैंपियनशिप, वो पहली प्रैक्टिस, कोई ऐसा पहला, कुछ ऐसा फर्स्ट शेयर करना चाहेंगे हमारे साथ? हाँ, जब फर्स्ट टाइम मैंने नेशनल खेला था तो उस टाइम मेरा गोल्ड आया था 2009 में नेशनल्स में. और उस वक्त अपने आप पे बिलीव ही नहीं, और जो लोगों की नज़रों में एक रिस्पेक्ट, तो एक मेरे लिए खुशी दिख रही थी, वो मेरे लिए मुझे आज भी दिखती है कि हाँ, वो सभी ने मुझे एक्सप्रिशिएट किया कि हाँ यू कैन आल्सो डू इट, कि ये मैंने कर दिखाया यार, मैं वहाँ जाके मैं खेली और मैं मेडल लेकर आई हूँ. तो वो फर्स्ट जो टेस्ट था वो आज तक वो भुलाया नहीं भूलता है रियली. बिल्कुल बिल्कुल पूनम जी, आपने डेफिनेटली कर दिखाया. संदीप जी, आपका फर्स्ट? मेरा फर्स्ट, मैम बड़ा मैडम की तरह इतना तो नहीं था कि मैं जीता हूँ, पर मैं पहली बार जब गया था तो मेरी स्पाइनल कॉर्ड इंजरी के बाद काफ़ी सारी चैलेंजेस आती हैं. तो जैसे मेरे फादर ने मेरे को खेलते हुए 2 ही महीने हुए थे, मेरे फादर ने मेरे को स्टार्ट करवाया. फर्स्ट डे जब मैं खेल रहा था तो मेरी नेट से पार बॉल नहीं जा रही थी. फिर जैसे मैं 2-3 महीने खेला तो उसके बाद मेरा थोड़ा स्टार्ट हुआ. फिर उसके बाद नेशनल्स आ गया. नेशनल्स आया तो पापा यूँ बोले कि भाई चलो नेशनल चलते हैं, देख के तो आते हैं. तो मैं कहा चलो प्लान करते हैं. पापा ने एक दो स्पाइनल कोर्ट जिनको काफ़ी टाइम हो गया था उनसे पता किया भाई क्या चैलेंजेस आते हैं जाने के लिए. तो किसी ने बताया कि भाई जैसे फ्लाइट से जाओगे तो आपको अंधेरी भी आती है, चक्कर भी आता है, बीपी भी लो होता है, तो काफ़ी डिफिकल्टीज बताई. तो फिर पापा यूँ बोले भाई चलना तो है, देखते हैं. फिर फ्लाइट का कैंसिल किया तो गाड़ी से प्लान किया हमने, गाड़ी उठा के चल दिए. कहाँ गए आप, कहाँ से कहाँ गए? इंदौर, रोहतक से इंदौर अप्रोक्स 1000 किलोमीटर था. तो हमने फिर प्लान किया तो गाड़ी में पीछे की दोनों सीटें हटवा दी, आगे जस्ट ड्राइवर और कंडक्टर सीट थी, पीछे मेरा पूरा बेड लगाया. उसके बाद फिर जैसे पता चला कि भाई काफ़ी चैलेंजेस इसमें भी आएंगे, तो हम फर्स्ट टाइम पूरी टीम मैनेज की पापा ने. एक मेरा अटेंडेंट, एक मेरा डॉक्टर, एक मेरा फिजियो, एक ड्राइवर, हम पूरी टीम लेके फर्स्ट टाइम गए थे.
फर्स्ट टाइम मैं जीता तो नहीं, पर मैं काफ़ी वहाँ से सीख के आया और काफ़ी मोटिवेट होके आया। फिर उसके जस्ट 3 महीने बाद एशियन गेम्स की ट्रायल थी, उसमें फिर दोबारा हम फ्लाइट से गए कि भाई अब की बार तो जाना ही पड़ेगा, क्योंकि एक ही दिन का था। तो फ्लाइट से गए तो उसमें फिर मेरा, मैंने अपनी क्लास से, अपनी कैटेगरी से 3 लेवल के ऊपर का प्लेयर हरा दिया। उसके बाद मेरे को स्पेशल रिकमेंडेशन किया गया जब जाके मैं फर्स्ट टाइम एशियन गेम्स गया था। Wow, brilliant story. So not always victory is making it to the first, the memorable first, but also, you know, learnings from the failures. Sandeep ji ki story mein unke father sahab ka jo contribution hai, that's a lot. And we are fortunate that we're also joined by him. So I would like to give the mic to him to share, you know, how was this for you? Thank you very much. मैं आपका MHL का और रिजवी जी का बहुत बहुत धन्यवादी हूँ कि इन्होंने मेरे से कांटेक्ट किया, कि मेरे बेटा संदीप का गूगल पे देख के इन्होंने इनवाइट किया कि भी इतना इनसे बात करते हैं। तो आप लोगों से रूबरू होने के लिए मैं इनका धन्यवाद करना चाहूँगा। और बाप होने के नाते एक अच्छा चलता फिरता खेलता जब कोई बेटा व्हीलचेयर पे आ जाता है तो माँ बाप को ही पता है उस चीज़ का। तो मैंने महसूस किया है, उससे पहले मुझे नहीं पता था कि, हालांकि मैं बॉक्सिंग कोच रहा हूँ स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया में, लेकिन मुझे ये नहीं पता था कि स्पाइन इंजरी का इतना ज़बरदस्त वो है। मैं भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि ये इंजरी किसी को भी ना दे, इससे अच्छा और कुछ हाथ कट जाए पैर कट जाए, लेकिन जो ये चैलेंज है ये, इससे तो मैं रूबरू हुआ हूँ। तो ये मैं भगवान से यही प्रार्थना करता हूँ कि ये किसी को ना दे। क्यों? क्योंकि जब फर्स्ट टाइम इसको इंडियन स्पाइन इंजरी में लेके गए तो इसको गर्दन ये हिल रही थी और कोई भी मूवमेंट नहीं थी, और ये भतीजा जब इसके साथ था तो ये बोल भी नहीं पा रहा था, उसको कोई अगर पानी पीना था तो ये ही सारा केवल जीभ उठ रही थी। 6 मंथ इंडियन स्पाइन में ये रहा, ऑपरेशन हुआ। उसके बाद 6 महीने के बाद जब घर लेके गए, एक बार बीच में लेके गए हम 4 महीने के बाद कि भाई चलो एक बार अच्छा हा हो जाएगा, हॉस्पिटल से बाहर निकलेंगे। तो घर से वापस जब आ रहे थे तो पूरे परिवार की हालत और इसकी भी, ये भी रोने लग रहा था कि गाड़ी में जब बैठे तो मुझे भी और मेरी वाइफ को भी, और मेरा बेटा है, पुत्र वधू है और छोटी पोती, अब तो पोता भी हो गया बाद में। तो उन, मतलब इतना चैलेंज था कि उनका भी इसमें साथ रहा, क्योंकि ये कुछ कर ही नहीं सकता था। अभी भी, आज भी ये अपने आप एक गिलास पानी नहीं पी सकता, क्योंकि इसके बॉडी में बिलो शोल्डर लेवल पैरालाइज है। चलो उसके बाद हमने चैलेंज था, चलो स्वीकार किया। उसके बाद घर आने के बाद जब इनसे रिहैब के लिए चला मामला, तो धीरे धीरे सोचा चलो गेम में डालते हैं, हमें पता है, इन्होंने बताया। लेकिन उसके बाद जब नेशनल में मेडल आया, वहाँ इंटरनेशनल 2018 में फर्स्ट जो पैरा एशियन गेम में पार्टिसिपेट किया, वहाँ मेडल नहीं आया, वहाँ भी 4th प्लेस इनकी रही। लेकिन अभी 2022 के जो 2023 के अक्टूबर में जब मेडल आया, ब्रॉन्ज मेडल आया, तो ये फर्स्ट इंडियन एशियन गेम टेबल टेनिस इंडिविजुअल का जो ये इंडिया का पहला मेडल है। और जिस दिन इन्होंने मेडल लिया उस दिन बस मैं कह नहीं सकता मुझे कितनी खुशी हुई, क्योंकि हिंदुस्तान का एबल बॉडी का भी अभी तक कोई मेडल नहीं आया इंडिविजुअल में, टेबल टेनिस में, एशियन गेम में इन्होंने ये कर दिखाया। तो मैं, मुझे इतनी खुशी हुई कि बहुत ही ज़्यादा, मैं कह नहीं सकता। तो मैं ज़्यादा टाइम नहीं लेता हुआ, मैं
आप लोगों से बस यही है कि यही एक्सपीरियंस शेयर करना चाह रहा था, और ज़्यादा मैं क्योंकि टाइम कम है तो संदीप जी के फादर जी के सपोर्ट से आई थिंक पेरिस ओलंपिक्स में भी इस साल ब्रॉन्ज इज गोना गेट कन्वर्टेड इनटू गोल्ड. पूनम जी आप अभी रीसेंट एक खेलो इंडिया गेम्स में आपको जब गोल्ड मेडल मिला और आपका इंटरव्यू हुआ तो आपने बोला कि जब व्हेन गॉड टेक्स समथिंग ही गिव्स यू बैक इन मल्टीपल. जब भगवान आपसे कुछ लेता है तो आपको और भी ज़्यादा यू नो ब्लेसिंग्स देते हैं और ज़्यादा पावर पैशन देते हैं. तो आपके स्टोरी में अनफॉर्चुनेटली आपको 10 months जब आपके थे तो आपको पोलियो हुआ और उसके बाद की आपकी जर्नी और टेबल टेनिस आपकी लाइफ में आपकी मैरिज के बाद आया जैसे आपने मैम को बताया. तो आप अगर आपको बताना हो कि आपकी टॉप ब्लेसिंग्स क्या हैं, मतलब भगवान ने आपको क्या दिया यू नो टॉप 3 अगर आपको चूज करने बोले तो वो क्या होगा? तो आपने बोला कि जनरी कैसी रही मेरी टेबल टेनिस की. मैं 10 महीने की थी जब मुझे पोलियो हुआ था और मेरा 81 बोर्न हूँ मैं. और उस टाइम ऐसा होता था कि वैक्सीनेशन पोलियो की थी बट फिर भी 10% में पोलियो हो जाता था आफ्टर वैक्सीनेशन भी. तो बस यही सोचती हूँ कई बार कि हाँ उस 10% में मैं थी. बट मैं कहती हूँ कि शायद अगर मुझे ये पोलियो हुआ है तो शायद कुछ भगवान ने सोच ही रखा होगा. इसके पीछे भी कुछ ना कुछ भगवान की एक स्टोरी बनी होगी मेरे लिए. तो काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स आई क्योंकि उस टाइम सोसाइटी अवेयर नहीं थी. हमारे जैसे बच्चे को बड़ा अलग से ट्रीट किया जाता था. कहा जाता था कि ओ बेचारी लड़की है, ऊपर से बेचारी इसको पोलियो हो गया, ये कैसे मैनेज करेगी. मैं एक तरह से चाहे स्कूल लगा लो, सोसाइटी लगा लो, फैमिली रिलेशन लगा लो, हर जगह पे बड़ी प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती थी. सबसे पहले तो लोगों से मैं बचती थी कि कैसे इनसे दूर हो जाऊँ, इनकी मुझे कुछ बात सुननी ना पड़े. क्योंकि कैसे मैनेज करेगी, कैसे स्कूल जाएगी, मैं वो एक काफ़ी चैलेंजेस थे. हर दिन का चैलेंज था मेरे लिए कि सुबह उठने से लेके रात तक का जो पूरा दिन का चैलेंज मैं आज भी फेस करती हूँ. ये नहीं उस टाइम नहीं फेस किया, उस टाइम भी फेस करते थे. कि फिर एक टाइम ऐसा आया कि थोड़े से अक्कड़ से हो गए. सोसाइटी को देख के थोड़ा सा बोलना आसानी शुरू हुई कि नहीं यार जवाब देना है सोसाइटी को. सोसाइटी को बताना है कि ये कर्स नहीं है, ये ब्लेसिंग्स है जो मुझे गॉड से मिली हैं और मैंने इसी में से अपने लिए कुछ पॉजिटिव निकालना है. तो पॉजिटिव एटीट्यूड तो शुरू से ही था कि कुछ करना तो है बट क्या करना है ये उस टाइम नहीं पता था. बट ये कि लगे हुए थे स्कूल लेवल में भी अपना सिंसियरिटी से. स्कूल उन दिनों में कोई ऐसी फैसिलिटीज़ नहीं थी ऑटोज़ की, स्कूल में पैदल चल के जाना. कैलीपर मैं 3 किलो का आज भी वेट कैरी करती हूँ कैलीपर का. तो सुबह 4 बजे कैलीपर डालती हूँ, रात को 10-11 बजे तक कैलीपर मेरे साथ रहता है. तो आप खुद ही सोचिए कि एक 3 किलो का वेट लेके मैं खेल भी रही हूँ, हर काम कर रही हूँ और उसके बाद भी एक चेहरे पे स्माइल भी है. और जो ये स्माइल है, थैंक यू, और जो ये स्माइल है ये मेरे सारे प्रॉब्लम सारे सब कुछ मैं भूल जाती हूँ इन स्माइल के पीछे. तो टेबल टेनिस ज्वाइन किया तो यही था कि स्टडी थी मेरे पास, पढ़ रही थी. एक पेरेंट्स की तरफ से सपोर्ट रहा काफ़ी कि पेरेंट्स कहते थे बेटे तूने घबराना नहीं है. जैसे अंकल ने बोला संदीप को बड़ी सपोर्ट रही पेरेंट्स की, ऐसे मुझे पापा मम्मी की बड़ी सपोर्ट रही. उन्होंने बोला बच्चे तूने बस करते रहना, साथ में हम खड़े हैं. तो एजुकेशन ली, अच्छी पढ़ाई करी. फिर बाद में हस्बैंड की सपोर्ट रही, ये कहते खेलना है. मेरे फादर कहते थे नहीं खेलना नहीं है, तू नहीं कर पाएगी. तो बाद में जब स्पोर्ट में आई तो हस्बैंड कहते नहीं कर पाएगी, तो बोल क्या करना है. मैं कहा टेबल टेनिस खेलना है. तो पर उसमें भी काफ़ी सारी प्रॉब्लम चैलेंजेस ये रहते हैं कि बेटा है मेरे पास अभी 14 ईयर्स का बेटा है, तो मुझे हस्बैंड को भी देखना है, घर को भी देखना है और अपने ड्रीम्स भी पूरे करने हैं. और जिद है कि अपनी जिद से लड़ना है. तो अपनी जिद के आगे तो झुकना नहीं है. तो उसमें हस्बैंड को भी कंप्लेंट का मौका नहीं देना, बेटे को भी नहीं देना. तो इन सब के इन तीनों को 100% देके अपना 100% निकालना है. तो वही रहा कि आप पूछें कि तीनों में से प्रेफरेंस कौन किसकी प्रेफरेंस है. तो मैं कहती हूँ तीनों नंबर 1 पे हैं. टेबल टेनिस, मुकेश और यजत. क्योंकि क्योंकि 1, 2, 3 का तो मैम सवाल नहीं आयशा होता. क्योंकि सुबह मेरी 3:30 बजे जर्नी स्टार्ट होती है उठने की.
साढ़े तीन बजे मैं उठ जाती हूँ, उसके बाद मेडिटेशन होना, गेम्स। यहाँ मेरे घर से ही 4-5 किलोमीटर एकेडमी है जहाँ मैं जाती हूँ खेलने। तो कई मेरे फ्रेंड्स हैं वो कहते हैं तो इतनी सुबह सुबह तू पागल हो गया, आराम कर, रेस्ट कर। मैं कहा मैं पागल ही हूँ। मैं कह नहीं, जो मुझे करना है तो मुझे करना है। तो सुबह एकेडमी जाती हूँ, जो भी मेरा सारा दिन का रहता है शेड्यूल करना है। और रात को जब ये कैलिपर वगैरह उतार के थोड़ा सा रिलैक्स, ऐसे लगता है कि किसी ने बॉडी से पूरा वेट उतार कर साइड में रख दिया है। तो वो एक दिन भर के जो चैलेंजेस होते हैं वो मैं फेस करती हूँ। बट हाँ, उन चैलेंजेस के बाद जो एक आत्मा को सुकून मिलता है ना कि हाँ वाकई आज मैंने कुछ किया है, कुछ वर्थ किया है, कुछ अपने लिए किया है, कुछ लोगों के लिए किया है, कि लोग इंस्पायर होते हैं कि यार पूनम तू इतना कर रही है, अच्छा चल मैं भी करती हूँ। तो एक ये पॉजिटिव एटीट्यूड ही है जो हम लोगों को आगे लेके जाता है। सिर्फ पॉजिटिव रहो, मैं तो यही कहती हूँ, और सब अपने आप हो जाएगा। मुकेश जी, आपकी ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा भाग्यदारी कंट्रीब्यूशन रहा है इन पूनम सक्सेस, पूनम को टेबल टेनिस के वर्ल्ड में लेके आने के लिए। पर आप पहले से टेबल टेनिस में थे है ना, आप एथलेटिक कैटेगरी में टेबल टेनिस पहले से खेलते थे, आपका वो हमेशा से पैशन था। फिर आप उस एक इंसिडेंट की वजह से, एक अनफॉर्चुनेट इंसिडेंट की वजह से यू लॉस्ट योर लेग, बट यू डिडंट लूज योर स्पोर्ट्समैनशिप, आपकी स्पोर्ट्समैनशिप जारी रही है ना, और आपने हार नहीं मानी और अब आप पैरा एथलेटिक कैटेगरी में खेलते हैं। तो उस एक्सपीरियंस के बारे में बताइए कि कैसे, यू नो, एज अ सितारा आप जलने से डरते नहीं है पर आप हार्डवर्क करते रहते हैं। सबसे पहले तो मैं ये बताना चाहता हूँ कि मेरा अपना इसमें कोई योगदान नहीं है, जो मेहनत है वो पूनम की है, ठीक है। ये सिर्फ क्या है कि रास्ता, अब आप लोगों ने मुझे दिखा दिया कि रास्ता ये सीधा दिल्ली जाता है, अब उस रास्ते पे चलना मैंने है ना। कई बार हम नहीं चल पाते, पता है कि हम ऐसे चलेंगे तो दिल्ली पहुंच जाएंगे और दिल्ली जाना भी चाहते हैं, लेकिन जब तक उस रास्ते पे नहीं चलेंगे तो दिल्ली नहीं पहुंचेगी, दिल्ली तो आने वाली नहीं है। तो वो हमें जब तक चल के नहीं जाएंगे ना, तो सेम ऐसा ही है। मैंने इसको बता दिया था कि ऐसे है, या तो घर पे रहो या फिर मेरे साथ अगर चलना चाहते हो तो खेलना पड़ेगा, या फिर एक काम और भी हो सकता कि मेरा भी छुड़वा दो, फिर दोनों घर बैठते। इन्होंने कहा कि नहीं, आप इस लेवल पे खेल रहे हो तो छुड़वाना चाहते नहीं, तो मुझे शुरू कराओ। फिर मैंने इनको शुरू कराया और इन्होंने उसका बड़ा अच्छा रिजल्ट दिया। रहा कि एक्सीडेंट से पहले भी मैं खेलता था, तो फिर जब ये हादसा हुआ उसके बाद से फिर मैंने अपने गेम को स्टार्टिंग से, काफ़ी गैप रहा। अब्दुल कलाम साहब ने जब अवार्ड दिया तो उन्होंने फिर मुझे बताया कि ऐसे ऐसे भी है, आप अभी से हार नहीं माननी, और उनकी काफ़ी सारी अच्छी अच्छी बातें हैं, लेकिन समय का मुझे लगता है कि अभाव है, अगर आप इजाज़त दे तो शेयर कर लें। नहीं, बिल्कुल शेयर करिए प्लीज। ओके ओके। तो ऐसा है कि जब मुझे गैलेंट्री अवार्ड दिया राष्ट्रपति अब्दुल कलाम साहब ने, जीवन रक्षा पदक, तो मैं व्हील चेयर पर एक साइड में कोने में बैठा था, तो उनके जो स्टॉप सेक्रेटरी साहब थे वो आए और उन्होंने कहा कि प्रेजिडेंट साहब आपसे मिलना चाहते हैं, आपके पास समय है? तो मैंने कहा कि मैं कुछ बोल नहीं पाया, मेरे पास तहसीलदार साहब की ड्यूटी थी। तो उन्होंने बोला कि हाँ सर, ये मिलना चाहता है। मिले उन्होंने, जब अगले दिन मुझे मिला तो उन्होंने एक बात कही कि आप किस धर्म में विश्वास रखते हो? तो मैंने कहा सर मैं हिंदू धर्म में विश्वास रखता हूँ, हिंदू हूँ। तो कहता कि आप समझना कि आपका जन्म ऐसे ही हुआ है और गंगा को मानते हो? मैंने कहा जी बहुत ज़्यादा। तो बोलो कि अपनी जो अचीवमेंट है, जो है, सब के सब आप एक पैक करो और एक गंगा में बहा दो। अगर आप वो देखेंगे तो एक बुक्स भी किसी राइटर ने लिखा था इस पे, तो वो सब का सब मैंने किया और वो अपने गंगा में बहा दिया हरिद्वार जाके। उसके बाद उन्होंने कहा कि अब समझो कि आपका जन्म अब हुआ है। और सबसे बड़ी बात रहेगी, वो मेरे साथ काफ़ी अवार्ड देने के बाद अक्सर लोग भूल जाते हैं, लेकिन उनका ऐसा नहीं था। उसके बाद भी वो मेरे टच में रहे जब तक वो यहाँ पर रहे, तो उन्होंने मुझे सपोर्ट किया मेरी एजुकेशन में, जिससे कि मैं थोड़ा बहुत पढ़ पाया, सपोर्ट किया कि मैं कुछ पैरा में कर पाया। वो अब्दुल कलाम साहब की मुझ पर बड़ी कृपा रही और मैं प्रभु से वो करता हूँ कि वो वहाँ पे स्वर्ग में रहे। और साथ के साथ रहा पैरा का, जैसे मैं उस समय ये खेल रहा था तो वो जो हादसा हुआ, वो मैं ट्रेन से जाने की वेट कर रहा था कि एक लेडीज़ आई और बच्चे को रखा उसने प्लेटफॉर्म पे और सामान को रखा और वो बाहर चली गई। अब ये मुझे पता नहीं कि वो किस पर्पज़ के लिए गई, तो वो काफ़ी देर तक आई नहीं। बच्चा उसका 3.5 साल का था, तो वो रेलवे ट्रैक पे नीचे आ गया और वो पत्थर थे उनसे वो खेलने लग गया। उधर से ट्रेन आ रही थी और मैंने, काफ़ी लोग थे, मैंने बोला उनको कि आप प्लीज़ वो करो, तो किसी ने मतलब बोदर किया नहीं। तो एक्चुअली स्पोर्ट्स पर्सन के साथ ना, मैं एक्चुअली स्टार्टिंग से ही जैसे एनजीओ वगैरह से
कहीं पौधे लगाना, ब्लड डोनेशन करना, क्योंकि खिलाड़ी आदमी ना थोड़े से सोशल होते हैं। फिर जो मेरा बेस है वो गांव से था, तो ऐसा रहा कि फिर वो मैंने जंप किया और वह बच्चे को उठा पाया और उसको रखा, उसकी वजह से ये मेरे कान में, पाँव में और हेड में काफ़ी इंजरी हुई। और फिर मुझे ये राष्ट्रपति साहब ने मुझे अवार्ड के लिए वो किया, तो काफ़ी जीवन ऐसे चलता रहा। फिर बच्चे थे, दोस्त थे, उनको लगा कि ये जीवन में अभी कुछ कर नहीं पाएगा, अखबार में टीवी में ऐसे आर्टिकल आते रहे कि अब वो सारी ज़िंदगी बेड पे रहेगा। वो लोग मुझे छोड़ गए पर मुझे कभी मिले नहीं, जबकि वो मेरे बड़े अजीज़ दोस्त थे, बचपन के मेरे दोस्त थे, उनके साथ स्कूल से लेके कॉलेज तक की मेरी जर्नी थी। लेकिन मैंने भी हार नहीं मानी और मैंने कहा कि नहीं, जीवन में कुछ ना कुछ करना है, करना है, और बस आप लोगों से मिलना हो गया। किसी इतने सेल्फलेस तरीके से किसी की हेल्प करते हुए आपके साथ ये इंसिडेंट हुआ, अब जब आप रेट्रोस्पेक्ट में, पास्ट में देखते हैं, अगर आपको वो मौका वापस मिले तो क्या आप कुछ चेंज करना चाहेंगे उस पूरे इंसिडेंट के बारे में? नहीं, उसमें तो मैं ऐसा कोई चेंज नहीं करना चाहूँगा। मैं अब इस पोजिशन में हूँ, मैं इसमें बड़ा खुश हूँ। बस मैं कुछ है मेरे कि अगर मैं कुछ सोसाइटी के लिए ज़रूर करना चाहता हूँ और पैरा के लिए कुछ करना चाहता हूँ, वही इच्छा है। और वापसी नॉर्मल होना या नॉर्मल हो के कुछ करना, वो अब इच्छा नहीं है, क्योंकि मैंने बड़ा देखा है नॉर्मल में जो एक दूसरे की जो टांग खींचते हैं, जैसे डिफ़िकल्टी रहती है कि ये ज़्यादा ग्रो कैसे कर रहा है, पड़ोसी अच्छी गाड़ी कैसे ले रहा है, ये ऐसे कैसे तरक्की कर रहे हैं, तो वो थोड़ा सा है नॉर्मल बॉडी में जो मैंने फील किया है। बाकी देखो, ऐसा नहीं है कि हमारी दुनिया बहुत सुंदर है, यहाँ के लोग बहुत सुंदर हैं, और हर चीज़ में अगर आप पॉजिटिविटी देखेंगे तो सब कुछ बहुत अच्छा है। आप कभी उन चीज़ों को फील ही नहीं कर पाते, हवा को, पानी को, धूप को, कभी आप इन चीज़ों के बारे में सोचते नहीं है। हम जो आर्टिफिशियल चीज़ है उनके बारे में ज़्यादा सोचते हैं। हेल्थ जिसके लिए हम सब कर रहे हैं, हेल्थ के बारे में कोई ज़्यादा नहीं सोचता कि, लेकिन हम सोचते हैं आर्टिफिशियल ज्वेलरी मिल जाए, गोल्ड ज्वेलरी मिल जाए, हीरा मिल जाए। तो मेरा मानना है कि एक तो हेल्थ के बारे में सोचना चाहिए, एक आदमी को हमेशा सीखते रहना चाहिए, और हर बंदे को चाहे जिस भी एज में रहे उसको गेम एक ना एक अपनी चॉइस का अपने जीवन में जरूर रखना चाहिए। What values, what संस्कार, I mean, बहुत बहुत exemplary, हमारे लिए बहुत inspiring है ये। एक मैं एक चीज़ शेयर करना चाहूँगी इस ग्रुप के साथ, while both of them are para athletes, they also have a son, a 14-year-old son named Yajat, who is also a gymnast, and he also is now a sportsman in his own spirit. उसको आप क्या लर्निंग देते हैं अपने एक्सपीरियंस से? उसकी लर्निंग तो कहते हैं ना कि वो जब होने वाला था तभी से उसकी स्टार्ट हो गई थी, क्योंकि जब वो होने वाला तब भी मैं खेलती थी, तब भी एक हमारे घर में ऐसा है कि डिसिप्लिन जैसा माहौल है, इंजॉय भी हो रहा है, हर चीज़ स्टडी भी हो रही है, हर चीज़ हो रही है, बट जो उसे मॉरल वैल्यूज़ हैं, एक अहमियत है, एक वो अहमियत, एक संस्कार, हम कहते हैं कि नहीं एजुकेशन कर रहा है, इट्स ओके, पर एजुकेशन के साथ जो एक संस्कार हैं वो बहुत होने ज़रूरी हैं। एज सर्टिफिकेट्स तो सबके पास होते हैं, बट एक आपकी, आप किसी लेडी से कैसे बात कर रहे हैं, किसी के साथ कैसे झुक के बात कर रहे हैं, ये सबसे ज़्यादा मैटर ये करता है। तो वो चीज़ें हमने उसमें डाली हैं। अभी वो 7 मेडल्स लेकर आया स्टेट नेशनल्स में, और ऐसे ही एक इंसिडेंट ये हुआ कि आईजी में, हमारे आईजी स्टेडियम दिल्ली में हमारे खेलो पैरा हो रहे थे, तो आईजी में ही एक तरफ उसके जिमनास्टिक्स के नेशनल्स हो रहे थे और एक तरफ हमारे खेलो पैरा हो रहे थे तो हम स्पेशली उससे मिलने गए, कहते अभी मेरे भी टूर्नामेंट्स है, डोंट डिस्टर्ब मी, मैं कहा ओके इट्स ओके। तो वो टोटली इंडिपेंडेंट है। आज भी हमने यहाँ आना था तो हमारा सिंगल चाइल्ड है, कोई केयर करने वाला है नहीं, तो कहता पापा मम्मी टेंशन मत लो, मैं अपने मैनेज कर लूंगा, आप बस रात को आ जाना। हमने कहा तो हमने उसको बोला कि हम रात तक आ जाएंगे, तो हम रात तक आ जाएंगे। तो ही इज नाउ भी 8th में है, अभी 9th में हो जाएगा वो। तो उसे भी यही है कि उसका मेन ड्रीम है कि मैंने आर्मी में जाना है और मुझे देश के लिए कुछ करना है। वो उसकी ड्राइंग्स में शो होता है, उसकी क्रिएटिविटी में शो होता है, वो ऐसे लगता है कि मैं कह ये बच्चा हमारा नहीं है, ये देश का ही बच्चा, एक देश के लिए कुछ करेगा। वो हम कहते हैं नहीं, तूने करना है, जो तेरा ड्रीम है तूने फुलफिल करना है। और वो इसी मेरे डेडिकेशन सपने को से अपना सपना बना रहा है। एक्चुअली हाँ, आर्मी में मेरे जाने का था हाँ, तो वो उस चीज़ को ज़्यादा फील करता है। और मुझे लगता है कि हम बच्चों को ना अपने इतने लाड प्यार स्नेह से पालते हैं, थोड़ा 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 उनको चैलेंज, थोड़ी थोड़ी डिफ़िकल्टी, थोड़ी थोड़ी सोसाइटी, हमें उनको सिखाना चाहिए।
ये नहीं कि हर चीज़ आप उनको एडवांस में दे रहे हैं। स्कूल से बाहर निकलने की गाड़ी गेट के साथ लगा दी, बेटा ज़्यादा मत चलो गाड़ी में बैठो, घर से बाहर निकल के आ रहे हैं बस में छोड़ रहे हैं, ऐसे बाय बाय बहुत कर रहे हैं कि जैसे पता नहीं बच्चा कहाँ जंग पे जा रहा है। ऐसा नहीं है, इंडिपेंडेंट उसको आप, मतलब ऐसा भी नहीं कि आप इग्नोर करें, लेकिन आप उस पर नज़र रखिए, लेकिन वो तिरछी नज़र रखिए कि आपकी नॉलेज में रहे कि बच्चा मेरा वहाँ है, लेकिन उसको आप इंडिपेंडेंट बनाइए, उसको सेल्फ, खुद से वो कुछ कर सके, ऐसा कुछ उसको मौका आप दीजिए। उसके अंदर क्या है उसको ये मत बताओ कि ये खाना है वो खाना, नहीं बेटा जो इतनी चीज़ें हैं जो अच्छी लगे वो खा ले, जो तुझे अच्छा लगता है वो करो, और वो ऐसे करेगा। जब वो सिक्स स्टैंडर्ड में था तो चंडीगढ़ से साइकिल से वो लोंगेवाल है जो पाकिस्तान बॉर्डर है, एयरफोर्स के साथ वो एक हफ्ता लगा के आया, सबसे छोटा बच्चा। उसके बाद अभी एट्थ में, और जब एट्थ में आया तो वो फिर चंडीगढ़ से नेपाल काठमांडू और बेस कैंप तक साइकिल से चला गया, तो उसमें BSF ने उसको सपोर्ट किया। तो उसका मतलब ये रहता है कि कुछ ना कुछ करा जाए। जब वो सिक्स में था तो उसने टेंथ के एग्ज़ाम दिए, और जब अब वो एट्थ में है तो उसने प्लस टू के एग्ज़ाम दिए। मतलब स्टडी में भी साइंस मैथ, मतलब बस ये लगता है कि हमने जो उसको माहौल दिया सिर्फ दो ही चीज़ सिखाई हैं, बेटा टीवी वीवी देखना नहीं है, खेलना है स्टेडियम में जाओ, गली में किसी की गाड़ी का शीशा नहीं तोड़ना, क्योंकि गली में आप वो खेल ही नहीं पाओगे, सिर्फ एक टाइम पास है, खेलना है स्टेडियम में खेलो, पढ़ना है स्कूल है ट्यूशन है, बस तीसरी जगह हमने उसको रखा ही नहीं है। तो अभी उसको आकाश वालों ने उसका रिजल्ट देख के उसको स्पॉन्सर कर दिया है, तो ये सब आप लोगों की ब्लेसिंग और आशीर्वाद है। बस मैं यही चाहता हूँ कि जीवन में आप मेहनत करते रहें, और जितनी आप मेहनत करेंगे ना जिंदगी का आनंद उसी में है, जितनी आप सुविधाओं में जाएंगे आनंद कम ले पाएंगे, और सबको पता ही है फिर ये शरीर जो है ना ये सुविधाओं का आदि नहीं है, ये मेहनत के लिए बनाया भगवान ने, कि जितनी आप इसकी मेहनत कर सकते हो, जितना इसको आप रगड़ सकते हो, जितना घिस सकते हो ना, उतना आप देखना है कैसे फूल की तरह खिल जाएंगे, और जितना इसको ऐसे लेटे लेटे ही चैनल बदल रहे हैं, गाड़ी में इजीली बैठे हैं, कंफर्ट, जितना कंफर्ट जोन में आप जाएंगे उतना ही शरीर का धीरे धीरे, कभी किडनी कभी कुछ कभी कुछ कभी VP कभी ये टेंशन ऑटोमेटिकली चलती रहेगी। कोशिश कीजिए वॉक, मैं खुद वहाँ चंडीगढ़ में हमारे सुखना लेक है उस पर मैं 5 किलोमीटर की रनिंग करता हूँ दो बैसाखी लगा के, और तो वहाँ पे हाई कोर्ट के सारे जजेज वगैरह डॉक्टर वगैरह सब लोग देखते कहते यार हम लोग 2.5 किलोमीटर से वापसी हो जाते हैं और आप पूरा राउंड लेके आते हो। मैं कह सर एक्चुअली क्या है आप लोग थोड़ा जल्दी वो है, मैं पहुँचूँगा मैं भी, लेकिन मेरे को थोड़ा टाइम लग जाएगा, मेरे को 1 घंटा लगेगा, आप आधे घंटे में पहुँच जाओगे 5 किलोमीटर, लेकिन मैं पहुँचूँगा ज़रूर, बस यही सोच है सर। आई थिंक संदीप एक बहुत खूबसूरत स्टोरी है जिसको आप बहुत रिलेट करते हैं, इट्स अ स्टोरी ऑन फोकस। आई डोंट नो हाउ मेनी ऑफ अस इन द रूम नो दैट अर्जुन स्टोरी ऑन द आई ऑन द बर्ड, सॉरी या आई ऑन द आई ऑफ द बर्ड, या दैट्स व्हाट इट इज, द फोकस स्टोरी। Are you on the fish? मछली की चिड़िया की। Okay, are you on the fish? Basically, मछली की राम के लिए थी और अर्जुन के लिए आई की थी। चिड़िया या are you on the bird? We've done our research. Yes, it's are you on the bird. So, idea is that moral of the story is how do you forget all the distractions and focus on your target, focus on your goal post. आपने वो फोकस कैसे बनाया, वो डिसिप्लिन कैसे बनाया जिसकी वजह से आपने 2018 में, इनफैक्ट इज द लेटर यू नो लेटेस्ट टू जॉइन टेबल टेनिस एंड इज हियर विद अस, हाउ डिड यू डू इट? मैम स्टार्टिंग तो यूं लगा लो आपको पता ही है कि पापा ने कराई थी, उसके बाद जैसे ही मतलब मैं 2018 में एशियन गेम्स गया, क्योंकि टेबल टेनिस हमारे इंडिया में इतना पॉपुलर नहीं था उस टाइम, और ना ही इतना यूँ लगा लो कि चाइनीज़ जो हैं वो बहुत स्ट्रॉन्ग है इसमें टेबल टेनिस में, और एशिया में चाइनीज़ ही आते हैं, तो हमारी यूँ लगा लो एशियन गेम्स में मेडल का कोई सोचता ही नहीं था उस टाइम तक, जस्ट पार्टिसिपेट हुआ, हाँ बस हो गया पार्टिसिपेशन, बस उसके बाद कुछ नहीं खेलना। फिर मैं 2018 में गया ना तो मेरे को लगा कि मैं फोर्थ आया हूँ, अगली बार अगर तू मेहनत करेगा तो तू यहाँ से मेडल निकाल सकता है। तो मैंने उसके बाद से मतलब जस्ट और कुछ नहीं दिखता था मेरे को, सिर्फ टेबल टेनिस दिखता था और अपना रेस्ट करना, फिर उठते ही फिर टेबल टेनिस, फिर रेस्ट करना,
अप्रोक्स मैं यू लगा लो कि 8-9 घंटे दिन का टेबल टेनिस खेलता था। मेरी कंटिन्यू खेलने की हिम्मत 1-1.5 घंटा नहीं बनती, पर उसके जस्ट एशियन गेम्स को इतना फोकस कर रखा था कि मैं 2-2, 3-3 घंटे लगातार खेलता था कंटिन्यू, बिल्कुल जस्ट इतना हो जाता था कि बस बेड पे गया, रोटी खिला दो, रोटी खिला के मैं एक्चुअली खुद भी करवट नहीं ले सकता, तो करवट भी मेरे को दूसरा आके दिलाता है, मेरे को जैसे मम्मी या भाई या मेरा अटेंडेंट या पापा जैसे ही करवट दिलाते 5 मिनट के बाद मेरे को बोलते ना तो मैं इतने सो जाता था, मतलब इतना थक जाता था मैं। फिर जैसे ही मेरे को 1-1.5 घंटे के बाद दोबारा उठाते, फिर अपना पानी पुनी पिया, फिर खेलना स्टार्ट कर दिया, फिर उसके बाद डिनर किया। मतलब मेरी भाभी मेरे को यूँ कहने लगा, यार तू अच्छा है, 5 मिनट में कौन सो जाता है। मगर मैं थकी इतना जाता हूँ कि मेरे को तो बस बेड चाहिए लेटने के लिए, लेटा और सो गया। तो मैं तो ये कहूँगा कि मैंने दोनों लाइफ जी है, नॉर्मल की भी और व्हीलचेयर की भी, तो दोनों से मेरे को यही मतलब देखने को मिला है कि अगर हम किसी चीज़ के ऊपर पूरा फोकस करेंगे ना तो वो 101% मैं कहता हूँ कि आपा को मिलेगा। हम जब नॉर्मल थे तो हमारे ड्रीम्स होते हैं कि ये भी मिल जाए, ये भी मिल जाए, ये भी मिल जाए, वो उसमें हमारी तीनों ही चीज़ें सारी चीज़ें चली जाती हैं। पर व्हीलचेयर के आने के बाद मेरा सिर्फ एक ही फोकस था कि एशियन गेम्स से मेडल निकालना है, और आज मेरे पास वो है। Thank you. I think this brings us almost to the end of this romanchak sham. I think humne bahut achhi stories inki suni hai. But there's one hidden talent that Poonam has, and we would like to end the evening with that. I have already seen her sing, and that's beautiful. So let's just end it on that, Poonam, please. Aise shaisha, ye to mera baaki hidden talent tha. Maine kabhi public so hidden that we public kar diya. एक्चुअली मैं थोड़ा बहुत गुनगुना इसलिए लेती हूँ कि अपना स्ट्रेस रिलीज करना हो तो एक्टिवा चला रहे होते हैं, स्टेडियम जा रहे हो, तब भी मैं खूब जोर जोर से गुनगुनाते हुए जाती हूँ ताकि अपने आप को थोड़ा सा बूस्ट कर सकूँ, अपना स्ट्रेस रिलीज कर सकूँ और मेंटली प्रिपेयर कर सकूँ कि हाँ अभी स्टेडियम में जाके खेलना है, तो पूरा चार्ज मैं रास्ते में ही पूरा फुल्ली हो जाती हूँ ताकि सीधा एरिना में जाके बस अपना गेम खेलना है, बेस्ट करना है। तो वही थोड़ा सा हिडन इसीलिए था कि अपने एक पॉजिटिविटी सिंगिंग जो कहते हैं ना कि वो एक पॉजिटिव वाइब्स देती हैं, तो वो पॉजिटिविटी को बनाए रखने के लिए वो कुदरती नेचुरली अंदर से निकलती है, कुछ भी निकल जाता है, लाइंस वगैरह जो भी वो ऐसा है बस। और एक सेकेंड, मैंने एक स्क्रीन शॉट ही लिया, एक्चुअली मेरी तो पूरी डायरी है, मुझे पता ही नहीं था आपने ये कुछ मिस्टेक हो जाए तो उसके लिए माफ़ कर देना क्योंकि इतनी अच्छी आवाज़ है नहीं है। किसी की मुस्कुराहटों पे हो निसार, किसी का दर्द मिल सके तो ले उधार, किसी के वास्ते हो तेरे दिल में प्यार, जीना इसी का नाम है, माना अपनी जेब से फकीर है, फिर भी यार दिल के हम अमीर हैं, मिटे जो प्यार के लिए वो जिंदगी, जले बहार के लिए वो जिंदगी, किसी को हो ना हो हमें तो है ऐतबार, जीना इसी का नाम है, रिश्ता दिल के दिल से ऐतबार का, जिंदा है इसी से प्यार प्यार का, कि घर पे भी कि मर के भी किसी को याद आएंगे, किसी के आंसुओं में मुस्कुराएंगे, कहेगा फूल हर घड़ी से यार बार बार, जीना इसी का नाम है। Thank you so much for that beautiful evening, and to the audience for being the wonderful audience that you were. Thank you. Poonam, Mukesh and Sandeep, thank you for being with us this evening. They're going to be around, so those of you who want to meet them, they may be either here or outside depending on where they want to be. Thank you, Saisha, for bringing this alive in such a beautiful way.
And thanks to all of you for being a great audience, listening to their stories and getting some inspiration, I'm sure.